जा करे जा में समझा हालत नहीं कोरा अबे भाई वो देख लड़की क्या जा रही है। अबे वो नहीं, उसके बगल वाली देख। अबे वो गुलाबी वाली देख। हैं? अबे भाई भाई वो कल लड़की मिली थी मॉल में, तुझे पता है? भाई जो उस दिन वो भंडारे में लड़की मिली भाई थी ये है कि तो यार भाई भाई वो लड़की के बारे में भाई तेरी भाई वो पनवाड़ी की दुकान पे लड़की देखी थी भैया ये आएगी तो चल तो भाई वो लड़की ये आएगी तो यार कतई गूगल का पिताजी होकर चल रहा कतई फोन कर दे 500 को। कहाँ है लगा हेलो हेलो हाँ भाई बस आ लिया 2 मिनट रुक दो आ लिया आ लिया आ लिया अबे किसी ने फोन करियो दीपांशु को, कहाँ रह गया? तुम क्या कर रहा हूँ? हेलो हेलो कहाँ है? बस भाई आ गया 2 मिनट रुको आ लिया 3 मिनट में भाई 2 मिनट रुको 3 मिनट में आ लिया आ लिया ठीक है आजा, जल्दी आ जा। अबे कहाँ रह गया दीपांशु को दोबारा फोन कर, कहाँ रह गया? रुक जा, कर रहा हूँ। हेलो हेलो कहाँ मर गया? बस भाई आ गया स्टैंड पे हूँ, बस आ लिया स्टैंड के पीछे ही आ लिया आ लिया आ लिया 2 मिनट आ लिया 3 मिनट में जल्दी आ, यहाँ खड़े हम, जल्दी आ। ठीक है अबे दोबारा फोन कर, कहाँ रह गया वो? अभी तक आया नहीं। अबे 1 घंटा हो गया, साले को अभी फोन करता हूँ। हेलो हेलो बड़े हुए कहाँ मर गया? जल्दी आ यहाँ पर, 5 मिनट में आ रहा हूँ, 3 मिनट बाद जल्दी आ यहाँ पर, खड़े हम। बस भाई पहुंच गया बस पहुंच गया ठीक है आ रहा है आ रहा है। अबे मेरे को लग रहा है आने वाला नहीं, तो ये घर ही चल रहा है। चल रहे साले की, चल चक मैं आ गया आल चक मैं आ गया हो एक कृपा तेरी मां अरे यार अरे यार अरे यार लग गई। अरे किसका मेरा ही है? अबे रुक, फोन कर दी पागर को। मेरे बस की ना है, तू ही कर ले। मैं करता हूँ। साले बड़वे की फाड़ दूं।
हेलो दीपांशु कहाँ पे है यार? एक्सीडेंट हो गया हमारा, जल्दी पहुंच। बस भाई पहुंच गया बस पहुंच गया। फोन करिए उसे। हेलो कहाँ पर है भाई? बस भाई आ गया, तुम्हारे आसपास में हूँ, कोई आ गया। वो तो पता ही है आसपास है तो हमारे, थोड़ा पीछे मुड़ के देख। भाई बस आ गया ना, देखा ना मैं पहुंच गया तुम्हारे पास। चलो पहुंच गया, अब तेरा देख हम क्या बनाते हैं आज। मजा आ गया भाई खाने में? बिल्कुल वाह भाई, मजा आया? बिल्कुल अंडे मस्त है ना पूरे? भाई एकदम मस्त। चल तो आंटी पैसा कितने रुपए निकाल। आपके? आंटी कितने रुपए आपके? 30 रुपए। दे दे भाई। चल भाई निकाल दे पैसा। भाई तू देगा? बे यार आज फिर भूल गया यार 2000 का नोट। बे यार तेरा हमेशा का ड्रामा है। क्या करूँ यार, एक ही नोट पड़ा है मेरे पे। लड़ो मत, खुला कर दूँ? दीपांशु दे दे सबके पैसे। हाँ दीपांशु देगा। मेरा भाई देगा, वे भाई दियो। मेरे पास तो बहुत पड़े ना। दिखा ये दे दे भाई, नहीं है। नहीं है भाई, अरे भाई अरे हमेशा ही रोते रहो। ये देगा। पैसे दीपांशु दे, तू काहे को टेंशन ले रहा है? अरे अपना भाई है दीपांशु भाई, तीन भाई रो फ्लैट मत। चल रहे हैं। हल्के में ले रहा दिखा। हम दे रहे हैं, तीन फ्लैट हम चल दे रहे रहे हैं हैं, हम ये दे दे रहे देगा, हैं, हम टेंशन दे काहे रहे को ले रहा? हैं। ये लो। ये लो। तो कितने में? बड़ा आदमी अपना भाई। हाँ बड़ा दिल है, मोटा भी हो। पहले तो आप सबको हमारी तरफ से धन्यवाद, हमारी पहली वीडियो को इतना प्यार देने के लिए। 100 सब्सक्राइबर करवा दिए हमारे, बहुत बहुत धन्यवाद। और अपना भाई कहेगा, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और घंटा तो जरूर बजाएं। और ये हमारा कैमरामैन है, भाई का चैनल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में। डांस का चैनल, बहुत बढ़िया डांस करता है, आप सभी देखें और सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। ठीक है भाइयों, ये हमारी नई वीडियो आ रही है और इसको भी बहुत प्यार दें।